लात हजन और ये जुमला उस वक्त कहा जब दो मुशरक ढूंढते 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 वहां गार के दहाने पे पहुंच चुके थे अल्लाह ने इंतजाम भी हिफाजत का बड़ा अजीब किया यहाँ अल-इस्तियाब में अब्दुल अबर ने लिखा है दरख्त के के उगा दिया उसी वक्त जिसके पत्तों के पीछे आपका चेहरा छुप गया मुआजा था उसी वक्त हुक्म दिया इनके दाखिले के बाद मकड़ी को उसने जाला बना दिया उसी वक्त जंगली कबूतरी को हुक्म दिया गया कि तुम दहाने के ऊपर घोंसला बना के उसमें अंडे भी दे दो जो लोग कबूतर पालते हैं ना पालतू कबूतर जंगली नहीं वो तो और भी भागते हैं पालतू कबूतरों के बारे में मशहूर है अगर इनके अंडों को कोई हाथ लगा दे ये उन अंडों पे बैठना छोड़ देते लोग नजर से भी इनको बचाते हैं है या नहीं यहां अंडे दिए गए जंगली कबूतरी अंडे वीराने में देती है जहां किसी इंसान का गुजर न हो देखने वालों ने कहा यहाँ नहीं आए मकड़ी का जाला बता रहा कि यहां कोई अंदर नहीं गया और तो और बात सीरत की कुतुब में यह है कि एक ने खड़े होकर उस गार की तरफ पेशाब भी किया जब उबक सिद्धिक रजील्ला तो ने फरमाया ये आए। अगर इन में से कोई अपने पाओ की तरफ भी देखे तो हम नजर आ जाएंगे आपने फरमाया क्या ख्याल है जिनका तीसरा अल्लाह गम ना कीजिए अल्लाह हम दोनों के साथ है अल्लाह हमारे साथ है केसा, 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 केसा। अगर मैं एक एक लफ्ज की खूबी और खूबसूरती बयान करूं तो वह असल मौजूद जगह पर रह जाएगा कि पर इन्ना माना ने एक हजरत उन्होंने कहा हम पकड़े गएरत ने फरमाया था फरमाया वहां यकीन और तवक्ल

दो का दूसरा दो में दूसरा, दूसरा।, दूसरा। कौन है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि अक्रम सानियत नैन से मुराद हजूर हैं इससे पीछे पढ़िए आगे पढ़िए तमाम ज़मायर हुजूर की तरफ राजे दो में दूसरा फरमाया दो में पहला नहीं फरमाया आप मुझे बताएं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सिद्दीक दो हैं दो है। इन दो में हुजूर दूसरे हैं या पहला है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले हैं या दूसरे हैं पहले हैं जाहिर है हर एतिबार से अल्लाह फरमा रहे हैं दो में दूसरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु सबको दूसरा फरमाया क्यों सारी ज़िंदगी शेर व शायरी पर आपने गुजारी सारी जिंदगी किस्सों और कहानियों पे गुजारी और अकवाल जर्री सुनहरी अकवाल पे गुजारी जुमले बनाए सब कुछ किया कभी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उतरने वाले उस कुरान की लताफत को भी समझिए एक एक लफ्ज में हुसन क्या है इसीलिए आपको जिसने भी कोई उल्टी टेढ़ी पट्टी पढ़ा दी आपके जहन में एकदम शुकुक शुभहात का एक गुबार आ जाता है क्यों कुरान पढ़ा नहीं सारी जिंदगी दो में दूसरा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो फरमाया हालांकि वो पहले हैं, मैं अर्ज कर देता हूं इसलिए कि ये हमेशा की बात नहीं हो रही आज गार में दाखिल होते वक्त की बात हो रही है और ग़ार में दाखिल होने में अबू सिद्दीक पहले दाखिल हुए थे ताकि मूजी चीज़ अगर है नुकसानदेह चीज़ है उसको खात्मा किया जाए औरज़ूर को नुकसान न पहुँचे, आप गार में दूसरी तरफ बाद में दूसरे नंबर पर दाखिल हुए तो कुरान इसको कह रहा है इद हमा फिलार इद यकूल साहिब ला तसन य दो का जो दूसरा फरमाया वह ग़ार में दाखिले के एतबार से फरमाया भी फरमायाबी तो उनकी अजमत को देखिया तीन दिन यहां गुजरे और हजरत के घर के एक एक फर्द तक खिदमत कर रहे हैं जो मैंने शुरू में तफसील से अर्ज किया तीन दिन के बाद, के बाद, के बाद, के बाद, के बाद के वो दो ऊंटनिया अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ने एक मुशरक के हवाले की थी, थी। अब्दुल्ला बिन और ये मुशरक था काफिर था इससे बात हुई थी मदीना मुनवरा जाने वाले रास्ते तुम्हें मालूम है एक रास्ता मशहूर है उस पे हम नहीं जाएंगे उसके अलावा गैर मशहूर रास्ता उस पे तुम हमारे साथ जाओगे तुम्हें रास्ता पता है हम तुम्हें उसकी उजरत और कीमत देंगे पैसे देंगे तीन दिन के बाद जुमेरात के दिन मीटिंग हो रही थी दारुन नदवा में जुमेरात की रात को अलैहि वसल्लम निकले हैं और जुम्मा हफ्ता इतवार तीन दिन वहाँ गुजारे सोमवार वाले पीर वाले दिन वहाँ से निकलना है सुबह के वक्त अब्दुल्ला बिन और उन दो ऊंटनियों को लेके आ गया इससे एक शरी मसला भी मालूम हुआ उजरत देकर अगर किसी मसले में ज़रूरत पेश आ जाए काफिर और मश्रक और अल्लाह के दीन के दुश्मन उससे कोई काम लेना हो तो उजरत देकर ली जा सकती नाजायज नहीं जाएजा ना है काम जायज होना चाहिए रसूल अक्रम सलाम ने उजरत के तौर पर इनको साथ दिया ये आमिर बिन फुहरा गुलाम अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह रसूल सल्ला और अब्दुल्ला बिन और चार आदमी हैं गैर मारूफ रास्ते से निकल के गए याद रखिए गारे शोर में तीन दिन तक रखना रहना ये छुपना नहीं है अकीदे की बात समझा रहा हूं वसल्लम छुप के नहीं बैठे थे कि आपको जान का खतरा था, रूपोश नहीं हुए थे रास्ते के लिए जो गैर मारूफ रास्ता इख्तियार किया गया था इसलिए नहीं कि मारूफ रास्ते पे जाएंगे तो ये लोग पकड़ लेंगे कोई नुकसान पहुंचाएंगे। मुझे बताइए जब सौ तलवारें सौ जवानों की घर के बाहर मुहासरा था अल्लाह ने बचाया तो क्या रसूल अलैहि वसल्लम का यकीन नहीं था कि अल्लाह बचाएगा ये मेरे और आपके लिए आपने एक सुन्नत जारी की कि तुम पैगंबर के मर्तबे पर नहीं हो सकते ना तुम्हारा यकीन और तवक्कुल अल्लाह पे इतना हो सकता है तुम्हें ज़रूरत पड़े तो तुम रूपोश हो सकते हो बस ये सुन्नत है तुम्हें अगर अपनी जान बचाने के लिए गैरमारूफ रास्ता इख्तियार करना पड़े तो पैगम्बर की सुन्नत तुम्हारे लिए है ताकि तुम्हारे लिए वो अजर का बायस बने इसलिए नहीं कि रसूल अकरम सल्लम को खतरा था मुझे पकड़ लेंगे मुझे कत्ल कर देंगे ऐसा नहीं वो तो कदम कदम पे अल्लाह ने बचाया और अल्लाह ने फरमाया भी वो भी जुनूदिन उस पैगम्बर की अल्लाह ने तयद फरमाई अल्लाह ने उनकी नुसरत फरमाई अल्लाह ने उनको बचाया ऐसे लश्करों के जरिए जिनको तुम देख भी नहीं सकते एक जबरी काफ़ी है एक फरिश्ता काफी है तीन दिन के बाद यहां से निकले अल्लाह अकबर कबीरा रास्ते में सुराका बिन मालिक बनु का सरदार इसने भी सुन रखा है कि रसूल अलैहि वसल्लम की गिरफ्तारी पर सौ ऊंट इनाम है अबू बकर सिद्दी की गिरफ्तारी पर सौ ऊँट ये सारे अतराफ में फिरा घोड़े पर कोई सुराग नहीं मिला शाम को सर पकड़ यूं बैठा था कौम के एक आदमी ने कहा क्यों परेशान हो का इसलिए परेशान हूँ कि दो सौ ऊँट हाथ से निकल रहे हैं उसने कहा मुझे ये लगता है कि साहिल समंदर का जो इलाका है उस पर दो लोग और उनके साथ कुछ लोगों को मैंने जाते हुए देखा मुझे लगता है वही तुम्हारे मतलूब हैं उस रास्ते पे जाओ सुराका बिन मालिक घोड़े पे सवार होकर दौड़ता हुआ आया खुद कहता है जब मैं करीब हुआ अबू बकर सिद्दीक परेशान हो गए फिर फरमाया रसूल सोला का करीब आ रहा है पहचानते थे सरदार ये और ये तो हम हमारी इतला हो जाएगी अल्लाह अकबर कबीर हजूर ने फिर फरमाया ला और दुआ फरमाई अल्लाह जैसे आप चाहते हैं इसकी तरफ से हमारी किफ़ायत फरमा दीजिए हुजूर के हाथ उठे आपने दुआ फरमाई उसका घोड़ा उसके अगले पांव जमीन में धस गए वो कहते हैं मैं खुद समझ गया कि इनके साथ अल्लाह की नुसरत और तइद और ये सच्चे हैं मैंने दिल ही दिल में तोबा की कि बस अगर मैं निकला तो मैं कुछ नहीं यहीं से वापस घोड़ा मेरा निकला दो चार कदम पीछे गया फिर ख्याल आया उस इनाम की लालच जेल में आई फिर मैं पीछे दौड़ने लगा फिर घोड़ा जमीन में धस गया तीन मरतबा ऐसा हुआ फिर अलैहि वसल्लम ने फरमाया माँ बिकाया सराका सराखा क्या हुआ बस आप मुझे माफ कर दीजिए मुझे अमान दीजिए और अमान का परवाना दीजिए कोई अलामत और निशानी दीजिए मुसलमान नहीं हुए इस मौके पर हुजूर ने परवाना दिया जाओ और एक खुशखबरी भी सुनाई कई फबिक सुराका क्या हाल होगा उस वक्त का जब किसरा फारिस ईरान के बादशाह के कंगन तुम्हारे हाथों में पहनाए जाएंगे किसरा के बादशाह के कंगन मेरे हाथ में पहनाए जाएंगे आपने फरमाया, याद रखो एक, एक वक्त ऐसा आएगा सईद उमर फारूक रजील्ला की खिलाफत में ईरान फतह हुआ वहाँ के खजाने आए हजरत उमर रजी अल्ला फरमाया राका को लेकर आओ आज रसूल अक्रम सी मुबारक से हिजरत के सफर में निकले हुए क़़लेमात आज पूरी दुनिया के सामने सच करके हम दिखाएंगे सुराका को ढूंढ के लाया गया ये सन आठ हिजरी में फतेह मक्का के बाद मुसलमान हो चुके थे इनको लाया हजरत उमर तुम ने वो कंगन मुसलमान मर्द के लिए सोना पहनना हराम है हराम है हराम है में, बाजुओं में कंगन सोने के पहनाए गए और उनको हजरत उमर रजील ने ऊंटनी पे सवार करके मदीना की गलियों में फेरा के फरमाए लोगो आओ हमारे पैगम्बर की सदाकत का मुशाहदा करो हमारे पैगम्बर की सच्चाई का मुशाह करो ये बात उस वक़्त फरमाई थी जब अरब महकूम थे न उन पर रूमी अपना तसलुद करना चाहते थे न फारिस के लोग उन्हें अपना मातह समझना चाहते थे आओ और इस्लाम की इज्जत को समझो हजरत उमर फरमा रहे अल्लाह अकबर हजरत को ऊँटनी पर सवार किया सराखा बिन मालिक को साथ हजरत उमर पैदल जाते हुए फरमा रहे अल्लाह अकबर सबसे बड़ी ज़ात अल्लाह की है अल्हमदीबा मिन किसरा तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने ये सोना और जिसने ये कंगन जिसने ये ताज और जिसने ये गनीमत, गनीमत जिसने ये खजाने किस तरह के बादशाह से छीन कर, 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 कर जो कहा करता था अना रबुन्नास मैं लोगों का रब हूँ उससे छीन कर आज वो अलबसहा सोरा कतब ने मालिक लेकिन मिन आराबी मिन बनी मुदलज बनी मुदलज के एक देहाती सोराका बिन मालिक के हाथ में अल्लाह ने पहना दी शराखा ने अमन तलब किया था अमन मिल गया कदम कदम पे रसूल अलैहि वसल्लम और अबू बकर सिद्दीक रजी तो उनके साथ अल्लाह की नुसरत सामने आ रही है लेकिन ये पैगाम है मेरे और आपके लिए कि ये रसूल का दीन के लिए जो निकलना था, था, था। आज भी अगर आपका सारी, वयम वयम सारी मखलूक की तदबीर एक तरफ उनके मशवरे तरफ उनके मनसूबे एक तरफ वयम्लाह और अल्लाह की तदबीर एक तरफ अल्लाह की तदबीर कोई ना जुट ला सकता है ना उसे ताल सकता है ना उसे मगलूब कर सकता है वल्लाहु गालिबुन अला अम्रे अल्लाह अपने फैसले पर जो उसने किया उस पर गालिब है वलाकिन अक्सरन्नास या ला यालमून व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन